नमस्कार फ्रेंड्स यार, स्वागत है आप लोगों का एसएससी एडिशनल स्टडी के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग यार कवर करने वाले हैं लगभग 50 क्वेश्चन। कितने फ्रेंड्स? 50 क्वेश्चन जो हर बार यार एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप कोई से भी एग्जाम उठा के देख सकते हैं फ्रेंड्स, स्पेशली रेलवे ग्रुप डी एनटीपीसी के लिए क्लास है। ठीक, तो आप सभी लोग यार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि 50 में से आप लोग क्या 30 क्वेश्चन सही से सॉल्व कर सकते हैं, यानी सही कर सकते हैं क्या? 50 में से 30 भी कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? ठीक, 25 या 30 कर सकते हो तो हमारे हिसाब से लगभग 25% लड़के 25 क्वेश्चन तो हाल ही में लगभग 50% कर ही लेंगे। ठीक, तो जल्दी से करके अपने राइट आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा प्लीज़। और चैनल पे जो भाई लोग यार नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ठीक, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या बनना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको देखते हैं फ्रेंड्स यार हम। ठीक, इससे पहले यार मतलब क्लास में स्टार्ट करूँ और फ्रेंड्स आप लोगों को ये क्लास पर डे मिल जाएगी, तो आप सभी लोग यार ज्वाइन हो जाइए इस चैनल पे। ठीक, आप लोगों को 50-50 क्वेश्चनों की रेलवे ग्रुप डी एनटीपीसी के लिए क्लास मिल जाएगी और एसएससी के लिए भी है। ठीक, तो प्लीज़ आप सभी लोग ज्वाइन हो जाइए और ऐसी टाइप से क्वेश्चन आप लोग पर डे देखते रहिए, पढ़ते रहिएगा। ठीक, तो प्लीज़ व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए इस क्वेश्चन को, मतलब कि इस वीडियो को प्लीज़ व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए क्योंकि और भी सारे लड़के इसमें ज्वाइन हो सके। तो यार पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या बनना है, उसको देखते हैं। ठीक, साथ में सभी क्वेश्चनों के आंसर आप लोग भी बताइएगा कि सर फर्स्ट का ए है, सेकंड का बी है, थर्ड का सी है। ठीक, इस टाइप से आप सभी लोग बताते रहिए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या बनना है इसको देखते हैं हम लोग। लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे दे सकता है? यहाँ पे दे सकता है। ठीक, लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे दे सकता है फ्रेंड्स? तो यार यहाँ राइट आंसर इसका निकल रहा है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वो उपाध्यक्ष को दे सकता है अपना त्यागपत्र। जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है वो अपना त्यागपत्र लोकसभा के उपाध्यक्ष को दे सकता है। चलते हैं यार सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन क्या बनना है उसको देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स सेकंड क्वेश्चन क्या बनना है, भारत में कॉफी किस राज्य में सबसे अधिक पैदा की जाती है? भारत में किस राज्य में सबसे अधिक फ्रेंड्स कॉफी पैदा की जाती है वो बताना है फ्रेंड्स। तो यार यहाँ पे सेकंड का राइट आंसर निकल कर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कर्नाटक में। कर्नाटक में फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा कॉफ़ी उत्पादन होती है। ठीक, इजी क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन है। आप लोगों को इसमें से काफ़ी क्वेश्चनों के आंसर पहले से ही पता होंगे। ठीक, जैसे कि इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पहले से पता होगा। जितने भी क्वेश्चन का आंसर पहले से पता हो प्लीज़ कमेंट करें, बताइएगा। ठीक, नेक्स्ट पढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन क्या बनना है उसको देखते हैं हम लोग। देखिए फ्रेंड्स थर्ड क्वेश्चन क्या बना है, मनुष्य के शरीर में सबसे अधिक तत्व कौन सा पाया जाता है? फ्रेंड्स कौन सा तत्व मनुष्य के शरीर में सबसे अधिक मात्रा में होता है? तो यहाँ राइट आंसर है थर्ड का निकल रहा है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की मात्रा मनुष्य के शरीर में सबसे अधिक होती है। ठीक, याद रखेंगे इसको भी। नेक्स्ट पढ़ते हैं यार फोर्थ क्वेश्चन क्या बनना है इसको देखते हैं हम लोग। देखिए फ्रेंड्स चौथा प्रश्न क्या बनना है, शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम से कम करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो यार यहाँ राइट आंसर इसका निकल है ऑप्शन नंबर बी, लहसुन। लहसुन का यूज सबसे मतलब कि उपयोग किया जाता है जिससे कि कोलेस्ट्रॉल की मात्रा मतलब कि उसमें कम हो जाए। ठीक, इसलिए मतलब कि यहाँ पे लहसुन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं यार फाइव्थ क्वेश्चन क्या बनना है। फाइव्थ क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं, क्या बनना है इसको देखते हैं हम लोग। खेलों में योगदान के लिए दिया जाने वाला अर्जुन पुरस्कार कब शुरू हुआ था? अर्जुन पुरस्कार फ्रेंड्स किस सन में शुरू हुआ था वो बताना है। तो यार यहाँ रेटिंग से इसका निकल रहा है फाइव का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1961 में फ्रेंड्स ये अर्जुन पुरस्कार स्टार्ट किया गया था। ठीक, जो खेलों में दिया जाता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं यार सिक्स क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या बनना है इसको देखते हैं। देखिए अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया था? अशोक ने कलिंग पर फ्रेंड्स आक्रमण कब किया था? तो यार यहाँ 6 का राइट आंसर निकला ऑप्शन नंबर बी, 261 ईसा पूर्व में किया था। कब किया था फ्रेंड्स? 261 ईसा पूर्व यहाँ करेक्ट आंसर यानी एग्जैक्ट आंसर निकल कर आ रहा है। ठीक, तो नेक्स्ट पढ़ते हैं यार क्या क्वेश्चन है। सेवेंथ क्वेश्चन को देखिए आप लोग। निम्नलिखित में से गुप्त किसके संतान थे? गुप्त फ्रेंड्स जो थे किसके संतान थे फ्रेंड्स? तो फ्रेंड्स कुषाणों के थे। किसके थे? कुषाण यहाँ करेक्ट आंसर हो जाए, जो ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। एग्जैक्ट आंसर यहाँ पे बी 8 इसका। ठीक, नेक्स्ट पढ़ते हैं यार 8 क्वेश्चन क्या बनना है। 8 क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं, क्या बनना है इसको देखिएगा आप लोग। ग्रीक लेखकों द्वारा किसे अग्रमीज कहा गया? किसको कहा गया फ्रेंड्स अग्रमीज वो बताना है यार। 8 का राइट आंसर निकल रहा है ऑप्शन नंबर डी, धनानंद को अग्रमीज बोला गया। यहाँ पे डी एग्जैक्ट आंसर इसका हो जाएगा। ठीक, चलते हैं यार नाइन्थ क्वेश्चन में। नाइन्थ क्वेश्चन को देखिए आप लोग, सिंपल क्वेश्चन और अच्छे क्वेश्चन इसी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ठीक, किस शासक ने गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की? तो किस शासक ने की थी फ्रेंड्स? तो यहाँ राइट आंसर निकल रहा है ऑप्शन नंबर बी, यानी उदयन। उदयन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, इसको भी आप लोग याद रखेंगे।
नेक्स्ट बढ़ते हैं क्या क्वेश्चन, 10th क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स 10th क्वेश्चन क्या बना है, एक देश में आय असमानताओं को नापा जा सकता है। किसके द्वारा नापा जा सकता है फ्रेंड्स, तो यार ये नापा जा सकता है प्राप्त आय के अनुपात द्वारा उपयुक्त सभी के द्वारा। ठीक, यहाँ पे उपयुक्त सभी के द्वारा हो जाएगा करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट पढ़ते हैं यार 11th क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या बनना है इसको देखते हैं हम लोग। देखिए फ्रेंड्स 11th क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से टोबिन कर क्या है। टोबिन कर, देखिए आप लोगों ने पहली बार सुना होगा टोबिन कर क्या है, इसी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। टोबिन कर क्या होता है फ्रेंड्स, तो यहाँ राइट आंसर इसका निकल रहा है ऑप्शन नंबर सी, विदेश विनिमय के लेन देन पर कर को बोलते हैं टोबिन कर, यानी कि सी इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं यार हम 12 क्वेश्चन में क्या है इसको देखते हैं हम लोग। खिलाफत आंदोलन किसने शुरू किया था। खिलाफत आंदोलन किसने शुरू किया था फ्रेंड्स, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मोहम्मद अली जिन्ना या फिर अली बंधुओं ने। तो जिस भाई को मालूम नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, इसमें मैं 2 से 3 क्वेश्चन पूछ सकता हूँ आप लोगों के लिए कमेंट सेक्शन वाले। ठीक, तो बताइए प्लीज खिलाफत आंदोलन का मतलब किसने स्टार्ट किया था। नेक्स्ट बढ़ते हैं 13 क्वेश्चन चलते हैं, क्या बनना है इसको देखते हैं हम लोग। देखिए 13 क्वेश्चन क्या है, मनुष्य में श्वास में बाहर जाने वाली CO2 वायु O2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है, कितने % होती है फ्रेंड्स। 13 का राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 16% होती है। कितनी होती है फ्रेंड्स, 16% यहाँ पे राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट पढ़ते हैं क्या क्वेश्चन है 14 क्वेश्चन, 14वां प्रश्न क्या बनना है, पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है। पिट्यूटरी ग्रंथि मानव शरीर में किस जगह पर स्थित होती है वो बताना है। तो यार 14 का राइट आंसर इसका निकल रहा है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मस्तिष्क में। कहाँ होती है फ्रेंड्स, मस्तिष्क, यहाँ राइट आंसर इसका हो जाएगा। ठीक, 15 क्वेश्चन क्या बना है, 15वां प्रश्न देखिएगा आप लोग। देखिए इसको, निम्नलिखित में से किस सागर की लवणता सर्वाधिक है। कौन सा सागर है जिसकी लवणता सर्वाधिक है। लवणता का मतलब नमकीन पानी बोला जाता है उसको। ठीक, तो यहाँ पे फ्रेंड्स राइट आंसर इसका निकल रहा है मृत सागर। मृत सागर की लवणता सर्वाधिक है फ्रेंड्स। ठीक, इसको भी आप लोग याद रखेंगे। यार 16वां प्रश्न क्या बनना है इसको देखते हैं हम लोग। देखिए फ्रेंड्स यार वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें और नीचे प्लीज़ कमेंट करें कि बताइएगा सर और भी क्लास इसी टाइप से बनाइएगा, तो मैं और भी क्लास इसी टाइप से बनाऊंगा। ठीक, 50-50 क्वेश्चनों की। तो प्लीज़ आप सभी लोग देख रहे हो तो आप सभी लोग प्लीज़ नीचे जाके बताइएगा कि सर और भी क्लास लाइए इसी टाइप से। ठीक, तो मैं लाऊंगा। तो यार क्या क्वेश्चन मैंने 16वां प्रश्न देखिए आप लोग, सैंडविच द्वीप निम्नलिखित में से किसका पुराना नाम है। सैंडविच द्वीप जो फ्रेंड्स है किसका पुराना नाम बताना है। तो यार 16वें का राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हवाई द्वीप। हवाई द्वीप इस मतलब कि हवाई द्वीप का सैंडविच द्वीप पुराना नाम है इसका। ठीक, हवाई द्वीप का। नेक्स्ट पढ़ते हैं 17 क्वेश्चन में चलते हैं। और फ्रेंड्स मैं बता दूं आप लोग को इस वीडियो की PDF चाहिए ना, PDF चाहिए तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाइएगा और मैंने लिंक दे रखा है, तो आप लोग प्लीज़ वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं इस वीडियो की PDF। ठीक, तो यार नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए इसको, भारत में सबसे बड़ा पश्च भूमि पतन कहाँ पर है। भारत में सबसे बड़ा पश्च भूमि पतन कहाँ पर स्थित है फ्रेंड्स। तो यार 17 का राइट आंसर इसका बन के आ रहा है ऑप्शन नंबर ए, मुंबई। मुंबई में फ्रेंड्स पश्च भूमि पतन है भारत का। ठीक, सबसे बड़ा। नेक्स्ट पढ़ते हैं यार 18 क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या बनना है। देखिए फ्रेंड्स 18वां प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है। कावेरी नदी जो फ्रेंड्स है उसका उद्गम स्थल किस जगह पर है फ्रेंड्स। तो ये हो जाएगा फ्रेंड्स ब्रह्मागिरी में। कहाँ पे, ब्रह्मागिरी, यहाँ इसका एग्जैक्ट आंसर निकल कर आ रहा है फ्रेंड्स। यार चलते हैं 19 क्वेश्चन पे हम लोग। देखिएगा 19 क्वेश्चन क्या है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल या पुस्तक पहली बार शूद्रों का उल्लेख करती है। फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं फ्रेंड्स, ऋग्वेद का कौन सा मंडल या पुस्तक पहली बार शूद्रों का उल्लेख करती है। 19 का एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दशमक। दशमक इसका एग्जैक्ट आंसर है। नेक्स्ट पढ़ते हैं 20 क्वेश्चन क्या है, 20वां प्रश्न देखिए आप लोग। देखिए फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से संगम साहित्य की भाषा क्या है। संगम साहित्य की भाषा क्या है फ्रेंड्स। तो यार संगम साहित्य की भाषा की बात करें तो फ्रेंड्स हो जाएगी तमिल। तमिल जो है फ्रेंड्स संगम साहित्य की भाषा है। ठीक, 21 क्वेश्चन में चलते हैं यार। 21वां प्रश्न क्या बनना है इसको देखते हैं हम लोग। मानसून निर्वतन से अधिकतम वर्षा कहाँ होती है। मानसून निर्वतन से अधिकतम वर्षा फ्रेंड्स किस जगह पर यानी किस शहर में होती है। तो यार यहाँ राइट आंसर इसका निकल रहा है ऑप्शन नंबर सी, चेन्नई में होती है। कहाँ होती है फ्रेंड्स, चेन्नई इसका करेक्ट आंसर है। 22 क्वेश्चन क्या है, 22वां प्रश्न देखिएगा आप लोग। देखिए इसको,
भारत में सबसे ताजे पानी की झील वुलर झील किस राज्य में स्थित है? भारत में ताजे पानी की झील वुलर झील किस राज्य में स्थित है वो बताना है आप लोगों को। वैसे तो क्वेश्चन इसमें दो बनने हैं, जैसे ताजे पानी की झील कौन सी है तो फ्रेंड्स आ जाता है वुलर झील है, ठीक। और सब मतलब वो किस राज्य में, ये भी क्वेश्चन बना, दो क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन के अंदर अंदर दो क्वेश्चन बन रहे थे। 22 का राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। वुलर झील की बात करें तो फ्रेंड्स ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट बढ़ते हैं 23 क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। देखिए इसको, देखिए फ्रेंड्स 23 क्वेश्चन क्या है, भारत में किस केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता दर सबसे अधिक है? साक्षरता दर की बात करें, वैसे स्टेट की बात करें तो फ्रेंड्स केरल आ जाता है। क्या आ जाता है? केरल आ जाता है, केरल आ जाता है। और यहाँ पे क्या पूछा गया फ्रेंड्स, साक्षरता दर पूछा गया केंद्र शासित प्रदेशों में, तो फ्रेंड्स हो जाएगा यहाँ पे लक्षद्वीप। लक्षद्वीप में साक्षरता दर सबसे अधिक है, ठीक। इसको भी आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं 24 क्वेश्चन क्या है, इसको देखते हैं हम लोग। देखिए 24 क्वेश्चन क्या है, उत्तरी चुंबकीय ध्रुव पर नमन कोण कितना होता है? 0 डिग्री, 90 डिग्री, 45 डिग्री या फिर 180 डिग्री, कितना होता है फ्रेंड्स 24 का? एग्जैक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 90 डिग्री होता है। कितना होता है फ्रेंड्स? 90 डिग्री होता है, ठीक। 25 क्वेश्चन क्या है, इसको देखते हैं हम लोग। देखिए फ्रेंड्स 25 क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है जिस भाई को मालूम नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा जल्दी से क्या क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, एशियन विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? एशियन विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है फ्रेंड्स? नई दिल्ली, टोक्यो, कोलंबो या फिर मनीला? जिस भाई को मालूम नीचे कमेंट करके बताइएगा जल्दी से जल्दी। इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर है, ठीक। तो चलते हैं 26 क्वेश्चन पे, हम क्या बनना है इसको देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स 26 क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है, पल्लवों के एकादश रथ मिलने का स्थान है। पल्लवों के एकादश रथ मिलने का स्थान कौन सा है? तो इसका राइट आंसर 26 का निकल रहा है ऑप्शन नंबर सी, महाबलीपुरम। महाबलीपुरम में रथ मिलने का स्थान है फ्रेंड्स, ठीक। याद रखेंगे इसको, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। 27 क्वेश्चन क्या है, इसको देखते हैं हम लोग। 27 क्वेश्चन को, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 24 किससे संबंधित है? भारतीय संविधान में अनुच्छेद 24 किससे संबंधित है फ्रेंड्स? तो यार 27 का राइट आंसर निकल रहा है बाल मजदूरी से संबंधित है। किससे संबंधित है दोस्तों? बाल मजदूरी इसका राइट आंसर है। 28 क्वेश्चन क्या है, इसको देखते हैं हम लोग। 28 क्वेश्चन को देखिए फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सी नदी पश्चिपाद डेल्टा का निर्माण करती है? कौन सी नदी है फ्रेंड्स वो? तो यार 28 का राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मिसिसिपी है। कौन सी? मिसिसिपी, ठीक। इसलिए इसका ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। आप लोगों का फ्रेंड्स यार एनटीपीसी के एग्जाम लगभग नवंबर से दिसंबर में हो जाएंगे, ठीक। तो आप सभी लोग यार हो क्या जाएंगे, स्टार्ट होंगे, ठीक। तो आप सभी लोग यार तैयारी करते रहो। और एसएससी के एग्जाम भी लगे रहते हैं, ठीक। और एनटीपीसी के भी एग्जाम, मतलब कि ग्रुप डी का भी एग्जाम, एनटीपीसी का पहले फिर उसके बाद में ग्रुप डी का होगा, ठीक। तो आप सभी लोग यार मेहनत करते रहो, ठीक। चैनल से ज्वाइन हो जाओ, पर डे क्लास आप लोगों को मिलती रहेगी, ठीक। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। 29 क्वेश्चन क्या है, इसको देखते हैं हम लोग। देखिए फ्रेंड्स 29 क्वेश्चन क्या बनना है, भारत में सबसे पहले किस वंश के शासकों ने सोने के सिक्के जारी किए? किस वंश के शासक थे फ्रेंड्स जिसने सोने के सिक्के जारी किए थे फ्रेंड्स? तो यहाँ पर राइट आंसर इसका निकल कर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी। वैसे तो कुषाण लग रहा है, बट कुषाण है नहीं, यहाँ पे राइट आंसर इसका हो जाएगा हिंदी यवन। हिंदी यवन इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, ठीक। याद रखेंगे इसको। नेक्स्ट पढ़ते हैं क्या क्वेश्चन है, उसको देखते हैं हम लोग। 30 क्वेश्चन को देखते हैं। 30वां प्रश्न क्या है, देखिए इसको, दीवानी फौजीदारी से संबंधित ग्रंथ की रचना सर्वप्रथम कब हुई? कब हुई थी फ्रेंड्स? मतलब किस सन में, मतलब कि किसने की थी? मौर्य काल, कुषाण काल, गुप्त काल या फिर गुप्तोत्तर काल? तो यार 30वें का राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुप्त काल। गुप्त काल में हुई, ठीक। इसलिए इसका सी एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं 31 क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या इसको देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स 31 क्वेश्चन क्या है, भारतीय सरकार द्वारा विभागीय रूप से संचालित 2 प्रमुख वाणिज्यिक उपक्रम हैं, कौन कौन से हैं फ्रेंड्स? तो यार ऑप्शन दे रखे हैं, आप लोग देख लीजिएगा, कमेंट प्लीज करते रहिएगा कि सर 31 का बी है, सी है, डी है, ठीक। प्लीज़ आप लोग सभी लोग यार कमेंट करिएगा, और वीडियो पसंद आ रही तो व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स को, ठीक। तो यार 31 का राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रेलवे और हवाई इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, ठीक। 32 क्वेश्चन क्या है, इसको देखते हैं हम लोग। 32 क्वेश्चन को देखिए, निम्न क्षेत्रों में से कौन सा क्षेत्र व्यापार में भारत का सबसे बड़ा भागीदार है? कौन सा क्षेत्र है फ्रेंड्स वो? तो यार 32वें का राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी,
यूरोपीय संघ है। कौन सा है फ्रेंड्स? यूरोपीय संघ है, ठीक। इसलिए इसका बी एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। सो गाइस यार चलते हैं हम 33 क्वेश्चन पे। क्या है इसको देखते हैं हम लोग। 33 क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किसकी वृद्धि को इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक, सेक्टर वृद्धि नहीं माना जाता है? किसकी वृद्धि? इंफ्रास्ट्रक्चरल, मतलब कि वो सेक्टर वृद्धि नहीं माना जाता है। कौन सा है फ्रेंड्स वो? तो यार इसका 33 का रेड हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कागज एवं लुगदी इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, ठीक। 34 क्वेश्चन क्या है? 34वां प्रश्न को देखिएगा आप लोग। 34वां प्रश्न क्या है? केरोसिन तेल की खपत के मामले में भारत विश्व के कौन से स्थान पर है? यानी मिट्टी का तेल बोलते हैं केरोसिन को, तो केरोसिन के हिसाब से भारत विश्व में कौन से स्थान पर है फ्रेंड्स? तो यार 34वें का रेटिंग से हो जाएगा दूसरे स्थान पर है खपत के मामले में, ठीक। 35 क्वेश्चन क्या है? 35वां प्रश्न को देखिए आप लोग। यार ये क्वेश्चन सभी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने जो पिछली बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक। तो आप सभी लोग यार पढ़ाई करते रहिए, मन लगा के पढ़ाई करिएगा, ठीक। क्योंकि मैं इसमें लगभग यार 4 से 5 क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट सेक्शन में करने के लिए दे देता हूँ, ठीक। मतलब कि 50 क्वेश्चनों में से जब मैं 25 कराता था तो 2 क्वेश्चन दे देता था, अब मैं 50 कराऊंगा तो 4 से 5 क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट सेक्शन वाले दूंगा, ठीक। तो आप सभी लोग बताइएगा प्लीज़। तो क्या क्वेश्चन है? आधुनिक आवर्त सारणी में समूहों की कुल संख्या है। आधुनिक आवर्त सारणी में समूहों की कुल संख्या कितनी है फ्रेंड्स? तो यार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 10 है। कितनी है फ्रेंड्स? 10। नेक्स्ट पढ़ते हैं 35 क्वेश्चन पे चलते हैं। 36 हो गया, 35 हो गया, 36 पे आगे। निम्न में से किस इतिहासकार को सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा दिल्ली का काजी नियुक्त किया गया था? तो कौन सा होता है फ्रेंड्स? तो यार इसका राइट आंसर इसका निकल रहा है ऑप्शन नंबर सी, इब्न बतूता। इसलिए इसका सी राइट आंसर है, ठीक। इसको भी आप लोग याद रखेंगे। 37 क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या है? और प्लीज़ आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो यार मतलब कि क्वेश्चन किस टाइप से थे, ज़्यादा हार्ड थे या फिर इजी क्वेश्चन थे, ठीक। तो मैं उसी बेस पर क्वेश्चन लाऊंगा या फिर इसी टाइप से सही रहेंगे। विद्वानों द्वारा सर्वाधिक भाग निम्न में से किस वेद पर लिखे गए हैं? विद्वानों द्वारा सर्वाधिक भाग निम्न में से किस वेद पर लिखे गए हैं फ्रेंड्स? तो यार 37 का आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अथर्ववेद पर लिखे गए हैं। अथर्ववेद इसका राइट आंसर हो जाएगा। सही उत्तर है अथर्ववेद, ठीक। 38 क्वेश्चन क्या है? देखिए इसको। पाल क्रुगमैन किस क्षेत्र से संबंधित है? पाल क्रुगमैन किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों अर्थशास्त्र से। किससे संबंधित है? अर्थशास्त्र से संबंधित है, ठीक। 39 क्वेश्चन क्या है? देखिए 39वां प्रश्न क्या बनना है? देखिएगा आप लोग। ब्रिटिश उपनिवेशवाद के तीसरे चरण में बैंकों का स्वरूप क्या था? तो क्या था फ्रेंड्स बैंकों का स्वरूप? ये था विदेशी। क्या था फ्रेंड्स? विदेशी था, ठीक, बैंकों का स्वरूप। नेक्स्ट बढ़ते हैं 40वां प्रश्न क्या बनना है? 40वां प्रश्न को हम लोग देखते हैं, ठीक है। इसको समुद्र में जल की सतह पर रहने वाले जंतु क्या कहलाते हैं? तो यार क्या कहलाते हैं? ये प्लेजिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? प्लेजिक इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, ठीक। 41 क्वेश्चन क्या है? 41वां प्रश्न को देखिएगा आप लोग। देखिए इसको। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो जिस बंदे को मालूम हो इस क्वेश्चन के भी आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट के बताइए, क्योंकि मैं इजी क्वेश्चन ही देता हूँ कमेंट सेक्शन वाले, क्योंकि आप सभी लोग बता सकें, ठीक। तो किसने की थी? महात्मा गांधी, मदन मोहन मालवीय, सरदार पटेल या फिर सैयद अहमद खां? तो जल्दी से बताइएगा, हरी अप। नेक्स्ट पढ़ते हैं यार 42 क्वेश्चन पे हम लोग। देखिएगा इसको। मृग मरीचिका का क्या अर्थ है, यानी क्या कारण है? तो यार मृग मरीचिका क्या क्या कारण है वो बताइए आप लोग। ऑप्शन में पढ़ देता हूँ। प्रकाश का व्यक्तीकरण, प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का ध्रुवण या फिर प्रकाश का पूर्णांतरिक परावर्तन? तो यार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन इसका राइट आंसर है, ठीक। यानी कि डी राइट है इसका। चलते हैं 42 क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। 43 क्वेश्चन पे देखिए इसको। मदर इंडिया किसकी कृति है? मदर इंडिया किसकी कृति है दोस्तों? 43वें का राइट आंसर बनना है ऑप्शन नंबर बी, कैथरीन की है। किसकी है? कैथरीन की है मदर इंडिया कृति, ठीक। देखते हैं इसको। 10 ऑटो का वैज्ञानिक लाइन के साथ किस वाहन कंपनी को विज्ञापन आ रहे हैं? 10 ऑटो की विज्ञापन लाइन के साथ
किस वाहन कंपनी का विज्ञापन आ रहा है फ्रेंड्स? कौन सी विज्ञापन कंपनी है वो? टाटा, फोर्ड या फिर वॉक्सवैगन या फिर टोयोटा? तो फ्रेंड्स हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर वॉक्सवैगन। ठीक, वॉक्सवैगन के 10 ऑटो के वैज्ञानिक हैं। ठीक, मतलब वैज्ञानिक ये वो है, प्रचार मैंने विज्ञापन है। 45 क्वेश्चन क्या है इसको देखते हैं हम लोग। 45 क्वेश्चन को देखिए। इसको विश्व में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक राष्ट्र कौन सा है? विश्व में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक राष्ट्र कौन सा है? भारत, अमेरिका, चीन या फिर मिस्र? तो 45वें का राइट आंसर क्या बनना है इसका? ऑप्शन नंबर सी, चीन। चीन इसका राइट आंसर है दोस्तों। तो चलें यार हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 46 क्वेश्चन पे क्या है इसको देखते हैं हम लोग। देखिए 46वां प्रश्न क्या बना है? सूत्रण रोग किस अंग को प्रभावित करता है? सूत्रण रोग किस अंग को प्रभावित करता है दोस्तों? तो ये करता है यकृत को। किसको करता है? यकृत इसका राइट आंसर है दोस्तों। यकृत को प्रभावित करता है सूत्रण रोग। तो 47वां प्रश्न क्या बनना है इसको देखते हैं हम लोग। 47वां प्रश्न को, एक औसत पर मानव मस्तिष्क का भार कितना होता है? 1 किलोग्राम, 1200 किलोग्राम, 1350 किलोग्राम या फिर 1500 किलोग्राम? तो यार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1350 किलोग्राम का औसत वजन होता है मनुष्य के मस्तिष्क का। ठीक, नेक्स्ट पढ़ते हैं क्या क्वेश्चन। 48 क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। देखिएगा इसको, कौन सी नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? कौन सी नदी है दोस्तों? तो यार उस नदी की बात कर लें तो हो जाएगी वो गोदावरी नदी। कौन सी है? गोदावरी नदी को फ्रेंड्स दक्षिण भारत की गंगा के नाम से भी हम लोग जानते हैं। दक्षिण भारत की क्या है? गंगा है। ठीक, नेक्स्ट पढ़ते हैं क्या 49 क्वेश्चन। देखिएगा इसको, उत्तरकाशी किस नदी के तट पर स्थित है? उत्तरकाशी जो फ्रेंड्स है किस नदी के तट पर स्थित है वो? तो स्थित है भागीरथी नदी के तट पर स्थित है उत्तरकाशी। आज के लास्ट क्वेश्चन भी यार हम लोग चलते हैं। कंप्लीट हुए पूरे 50 क्वेश्चन। ठीक, देखिएगा इसको, भारत का प्रथम जल विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? भारत का जो प्रथम जल विद्युत केंद्र है वो कहाँ स्थापित है कि नहीं बात है, स्थापित था। तो ये था फ्रेंड्स भाखड़ा नागल पर। ठीक, भाखड़ा नागल बांध जो है फ्रेंड्स वहीं पर स्थित था। ठीक, इसको याद रखेंगे। तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ, सभी लोग कमेंट जरूर करिएगा।